जानवर के बारे में हैरान कर देने वाली बातें। नंबर 1, पाकू फिश। ऐसी मछलियों की प्रजाति है जिनके दांत बिल्कुल किसी इंसान की तरह लगते हैं। नंबर 2, गाय सीढ़ी पर आसानी से चढ़ सकती है लेकिन सीढ़ी से उतर नहीं सकती। नंबर 3, हमिंग बर्ड इकलौती। ऐसी पक्षियों की प्रजाति है जो पीछे की तरफ भी उड़ सकती। नंबर 4, बैरलाई ऐसी मछली होती है जिनका सिर पूरी तरह से पारदर्शी होता है, जिस वजह से हम इनके सिर के अंदर मौजूद दिमाग और नसों को भी देख सकते हैं। नंबर 5, स्किंक्स ऐसे जीव है जो अपनी आंखें बंद करने के बाद भी देख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करें।